नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल एजी वर्ल्ड एंड इंफॉर्मेशन में। बोर्ड ने आज एक नया नोटिस जारी किया है जिसमें जो एग्ज़ाम 12 अगस्त 2022 को होनी थी, जो कैंसिल हो गई थी, उसके बारे में बताया गया है और क्वेश्चन ऑब्जेक्शन गुवाहाटी वालों के बारे में बताया गया है और टाइपिंग टेस्ट के बारे में जानकारी दी गई है। देखिए, ये आज का नोटिस है 22 अगस्त 2022 को। इसमें दिया गया कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। इस पर क्लिक करने के बाद आपके ये इंटरफेस खुलेगा। इसमें आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर लॉगिन कर सकते हैं और आपकी एग्ज़ाम सीटी है, उसकी स्लिप है, वो आ जाएगी। जो एग्ज़ाम आपका 27 अगस्त को होना है टाइपिंग का, उसकी। और आरआरबी वालों के लिए जो गुवाहाटी के कैंडिडेट है वो लॉगिन करके देख सकते हैं कि उनकी एनटीपीसी सीबीटी क्वेश्चन पेपर है, उसमें ऑब्जेक्शन उठाने हैं लेवल 5, 2 और 3 के बारे में। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे जैसी ही कोई जानकारी होगी आपको सूचित कर दिया जाएगा। धन्यवाद।